Hello friends, how are you? I hope people are getting benefit from my channel, and today I am going to tie Vattamalai pug for you, and don't forget to subscribe my channel for other videos. सब तो पहला तुसी ने जी बेस बना लेना है, 50 लानी बहुत ही जरूरी नहीं, सो बेस की सैटिंग करन लई 50 लाई आ, जिहड़ा लड़ सेंटर चो लिया के आपां इस प्रकार इस दे वट बनावांगे। जिद्दां तुसी वीडियो दे विच देख रहे हो, इस लड़ दे पहले लड़ दे बहुते जिहड़े वटा बनाउण दी कोई लोड़ नहीं, जिन्ने भी तुसी मैक्सिमम मिनिमम वट बना सकदे हो उन्ने बनायो, ते वट बनाउण तों बाद इस प्रकार पिछे थाई इस नूं कढ लिओ। लड़ लाउण दी जिहड़ी बणतर आ थोड़ी टेढ़ी रखांगे आपां, क्योंकि इस दा आखिरी लड़ा जिहड़ा सीधा लाउणा है। जिहड़ी इह सूई दी वरतों करी गई आ, जिहड़ी सूई आ इह कोटियां बुनने वाली सूई आ, तुसी कोई भी इह सिलाई जिथे तक सिलाई दा समान मिलदा दुकान तों उत्थों ले सकदे हो, ठीक है जी। ये कोटियां बुनने वाली सूई आ, ये मूहरे ते खुंडी आ थोड़ी जी, जिहदे करके अपनी पग नहीं फटेगी, ते उपरों बाद आपां लड़ सेंटर चों लेके आवांगे, ते इस प्रकार नाल जी सफाई करांगे। सफाई करन तों बाद आपां फिर आपां थ्रेडी कन्नी नूं खिंचांगे, जिद्दां तुसी हुण देखोगे थल्लों कढ लिता कन्नी नूं। नाउ यू कैन सी द नैक्सट स्टैप, यस। फिर आपां उपरों इस प्रकार इकट्ठी करांगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 वट बन गए ने, उपर तो अपने 10 हो गए ने। जिहड़े 10 अपने उपर बनाए ने वह आपां इत्थे आ के 10 कढ़ने भी हुंदे आ, कई वीर उपर वट बना लैंदे ने ते थल्ले आ के नहीं कढ़दे, जिन्हां करके उहनां दी जिहड़ी पट्टां चंगी तरह नहीं पैंदे। आपां इस प्रकार पूनी दी बाद विच सैटिंग करनी बहुत जरूरी हुंदी आ वीर जी, जिहड़े वीर वधिया ढंग नाल वट पाउणा चाहुंदे ने। ते इस प्रकार मैं कढ़ ले ने, नाउ यू कैन सी, एंड इफ डू यू वॉन्ट टू टाई दैट टर्बन दैन यू नीड 8 मीटर टर्बन विद रूबिया क्लोथ सो दैट यू कैन मैनेज द शेप ऑफ दैट टर्बन। जो थोनू तुसी ए पग फजाउणा चाहुंदे हो तो थोनू 8 मीटर की जिहड़ी पग की लोड़ पवेगी। ये पग की जिहड़ी लेंथ 8 मीटर आ, नीला घोड़ा क्लोथ आ, इहनूं रूबिया क्लोथ भी कह दिंदे आ, पर नीला घोड़ा जिहड़ा ब्रांड आ इहदा तुसी कितों भी खरीद सकदे हो। जिहड़ा तरीका वट पाउण दा फिर तुसी देख रहे हो सिमिलर आ। देखो जी सूई की वरतों की आ, सूई की वरतों नाल क्या हुंदा है, जिहड़े अपने वटां वह वधिया ते ਬਰੀਕ ਬਰੀਕ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਬਰੀਕ ਵੱਟਾਂ ਵਾਲੀ ਪੱਗ ਦੀ ਬੜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀਰਾਂ ਵੱਲੋਂ, ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਰਾਹੀਂ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਟ ਵੀ ਪਾਉਣੇ ਸਿਖਾਵਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਫ੍ਰੀ ਸਟਾਈਲ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਪੱਗ ਨੂੰ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਆਪਾਂ ਲੜ ਲਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲ ਲੜ ਲਾਉਣਾ ਪਿੱਛੋਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਉਂਗਲ ਥੱਲੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ। ਕਈ ਵੀਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਤੋਂ ਵੀਡੀਓ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਾਇਆ ਕਰੋ, ਸੋ ਅੰਨੀ ਕੁ ਵੀਰੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਆ, ਜੇ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ। ਸਾਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਆ ਕਰੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਕੀ ਨੇ, ਤਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਕਲ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ। ਹਰੇਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ ਕਲਫੀ ਟਰਬਨ ਕੋਚਿੰਗ ਅਕੈਡਮੀ ਕੋਲ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਜੀ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ਲੜ ਬਣ ਗਏ ਨੇ, ਉੱਪਰੋਂ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਤੋਂ ਉੱਪਰੋਂ ਫੋਲਡ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਉੱਪਰੋਂ ਫੋਲਡ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੇਪ ਬਣਨੀ ਆ। ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਵਾਲ ਬਣਾਏ ਸੀ ਮੂਹਰੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਕੱਢ ਲੈਣੇ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜਿਹੜੇ ਮੂਹਰੇ ਤੋਂ ਵੱਟਾਂ ਆਪਣੇ ਉਹ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਿਕਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਪਿੱਛੇ ਆਪਣੇ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੌੜਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਸ਼ੇਪ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਇੱਥੋਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਵੱਟ ਨਿਕਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਉੱਪਰ ਫੋਲਡ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ ਜੀ। ਫੋਲਡ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਮੇਰੀ ਦਫ਼ਤਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਫਾਲਤੂ ਕੱਪੜਾ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਲੇ ਆਪਾਂ ਕੱਪੜੇ ਪਾਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ, ਇਹ ਸਿੰਪਲ ਬੇਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੁੱਪ ਬੇਸ 'ਤੇ ਪੱਗ ਬੰਨ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਲੜ ਲਾਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਲੜ ਲਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਫਰਿੰਜ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਸੂਈ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋਗੇ। ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਦਾਂ ਵੱਟ ਕੱਢ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਮੂਹਰੇ ਤੋਂ ਸ਼ੇਪ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਉੱਪਰੋਂ ਫੋਲਡ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਟਕਾ ਕੇ ਖਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਲੜ ਨੂੰ ਲਾ ਦਾਂਗੇ। ਕਈ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਟ ਆ ਉਹ ਢਿੱਲੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਸੋ ਤਾਂ ਢਿੱਲੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਟ ਪਿੱਛੇ ਤੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਖਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਪੱਗ ਨੂੰ। ਖਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਜਾਇਆ ਕਰੋ। ਖਿੱਚ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਪਾਉਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਇਹ ਸੂਈ ਵਾਲਾ ਤਰੀਕਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਜੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਲਫੀ ਟਰਬਨ ਕੋਚਿੰਗ ਅਕੈਡਮੀ ਦੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਵੇਂ ਆਏ ਹੋ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ, ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰਿਓ। ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਆਈਡੀ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਜੀ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ, ਜੋ ਕਿ ਉੱਪਰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਮੈਨਸ਼ਨ ਕਰੀ ਹੋਈ ਆ, ਸੋ ਫੋਲੋ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਜੀ। ਸਾਡੀ ਹੰਬਲ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ, ਆਈ ਹੈਵ ਹੰਬਲ ਰਿਕੁਐਸਟ ਟੂ ਐਵਰੀ ਵਨ, ਇਫ ਯੂ ਕਮ ਮਾਈ ਚੈਨਲ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਦੈਨ ਡੋਂਟ ਫੋਰਗੈਟ ਟੂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਮਾਈ ਚੈਨਲ ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਔਨ
इंस्टाग्राम गुरप्रीत चमकौर साहिब। ओके एंड इस प्रकार आप हूँ फिर अगला स्टैप लावे, अगले स्टैप जो बाला अपने हूँ ये मैं लगता जी चौथा लाड़ा अपना, चौथा लाड़ा जो अपने थले तक उतार के लाना हों। इस प्रकार एक दो तीन चार पाँच छे सत्त अठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह बाल बन चुके हैं। उपर फोल्ड करना जी नहीं भुलना, क्योंकि उपरों अपनी फोल्ड करने ही शेप अपनी पिछों तो वधिया बनती है तो फैट तो वधिया बनती है। इस प्रकार आप बट कढ लवेंगे। जो तुम होर कोई ढंग की वीडियो थोड़ी चाहे भी तुम कोई होर ढंग की पग सीखना चाहते हो तो कमेंट करके जरूर दस्यो। जो थोड़ी कोई प्रॉब्लम आती है इस वीडियो में कमेंट करो, तो थले ये जरूर कमेंट करो भी तुम कि शहर तो साढ़े ना जुड़े हुए हो, क्योंकि अभी देखना चाहते हो सूँ कितों कितों तो रिस्पोंस आ रहा वीर का। ठीक है जी, सानू मोटिवेट करो, सानू मोटिवेट मोटिवेशन की बहुत लोड़ आ, तां असीं इंस्पायर हो सकीए होर वधिया वधिया वीडियो बनाउण लई। इस प्रकार लड़ लाउण तो बाद फिर आपां सूई दी ही वरतों करनी, जिहड़ा सारा कमाल है जी ये सूई का कमाल आ। तुसीं देख सकते हो जिन्ने भी वीर बरीक बरीक बट जिन्ने भी वीर पूरे वर्ल्ड दे विच बरीक बरीक बट्टां वाली पग बनते हैं, ज़्यादा बरीक होने का मतलब कारण यही आ वो नाल कोई टूल वरतते हैं। साडा टूल यह है, सो साडे एक्सपीरियंस के हिसाब नाल यह टूल सब तो बेस्ट आ। हरेक बंदे का अपना एक्सपीरियंस है जी, साडे एक्सपीरियंस हिसाब नाल तुहानूं यह टूल वरतना चाहिए है, जो कि सब लिए बहुत बेनीफिशियल है। इट इज़ बेनीफिशियल फॉर एवरी वन हु वॉन्ट टू टाई टर्बन लाइक वट्टां वाली टाई टर्बन। एंड अगे आप हूँ अगले स्टैप जावे, जिहड़ा ये लाड़ा जी अपना यह पंजवां लाड़ा है। पंजवां लाड़ लाने का तरीका देखो जी, आप उपर तुम लड़ देख सकते एक उंगल जिम्मे आ रहे थले, भी लड़ एक उंगल आएगा तो अख के थले रखना इस लड़ में, ता जो अपना इधरली साइड खड्डा ना पवे सज्जे साइड, मतलब कई बार खड्डा पै जाता जो सरताज लड़ लाने। सो यदा हल आही आ, पहला सब तो पहला इस प्रकार आप थले तक कढ लवेंगे अख तक, ता जो अपना थले खड्डा ना पवे, जिहड़ा दस्तार दी मतलब चढ़ाई बराबर आ सके। एक दो तीन चार पाँच छे सत्त अठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह लड़ बन गए ने, उपर फोल्ड कर दिता गया है। उपर फोल्ड करना बड़ा ही जरूरी है, जिहड़े वीर इस तरह पग बनना चाहते हो उपर फोल्ड करन तो बाद इस प्रकार जिहड़े बाल बनाए सी आपां ने बारह लड़ वो सारे कढ लेने ने। जिन्हें भी तुसीं मैक्सीमम मिनीमम बनाए सी उन्होंने कढ़ना नहीं भुलना। कई भी एक ने प्रॉब्लम मतलब गलती करते हैं मूहरे तो लड़ बना लेंगे ने पर पिछे आके नहीं कटते। ठीक है जी, इस प्रकार मूहरे तो देखो जी जिहड़े बाला सारे एक जगह पर ही निकलने चाहिए ने। तो जिहड़ी पिंच प्रॉब्लम वीरां नूं आ रही है, जे थोनू भी पिंच प्रॉब्लम आ रही है तो थले कमेंट करके जरूर दस्यो, असीं स्पैशल वीडियो लेके आवेंगे पिंच प्रॉब्लम का हल करांगे थोड़ा वधिया ढंग नाल। जे तुसीं सानूं मोटीवेट करोगे तो असीं इदां ही वीडियो लेके आउंदे रहांगे। ठीक है जी, इस प्रकार फिर आपां ला देंगे लड़न नूं। लड़ लाने तो बाद आपां बाज फेरना जी उपर, देखो इस प्रकार पहला पाउड ते 50 चक देंगे, क्योंकि इस पग दे विच अपन 50 की कोई लोड़ नहीं आ, पर लाउणी आपां तां सी तां जो अपना बेस टाइट हो सके। उपर देखो जी इस प्रकार बाज फेर के पग नूं शेप देनी है जी पूरी। ठीक है जी, जिहड़ा बाज आ अपने चंगी तरह फेरना है ते मूहरे तोड़ी पग आ दब लेनी आ, तां जो पग नूं चंगी शेप मिल सके, दोनों पासों तो जिहड़ी आ शेप चौड़ी हो सके। जिहड़े वीर इस पग दे बेस दी वीडियो देखना चाहुंदे आ ओह साडे चैनल ते जाके बेस दी वीडियो चैक कर सकदे हो, असीं हरेक पग लई उही बेस प्रैफर करदे आ। ठीक है जी, उह तों बाद देखो जी इधरों लड़ अख दे उपर आ गया है। हुण कई वीरां दी डिमांड सी भी आखिरी लड़ दे विच बल पाउणे हुंदे आ, इस लड़ दे विच वी आपां इह लड़ छेवां लड़ आ जी, इहदे विच उरे बल पा देंगे हल्के जे तां जो अपने आखिरी लड़ दे विच वी बल पै जाण, क्योंकि जिहड़ी बणतर इस इधरों इस लड़ दी बणदी है उकणे आखिरी लड़ दी बणदी हुंदी है। इस प्रकार आपां ने इत्थे बल पा के अपन इस तरह टैंपरेली मोड़ के, मोड़ना नहीं है जी इसको बस इकट्ठा करके रख देना है, तो उपरों नाल दियां फोल्ड करना जिदा तुम वीडियो में देख रहे हो। उपर फोल्ड करना नहीं भुलना, क्योंकि उपरों फोल्ड करन नाल ही शेप वधिया बनेगी। फिर आप हुण जी उपरों देखो जी इस प्रकार बाज फेर दिता है, बाज फेरना क्या होगा पिछों वाली साइड तो अपनी जी फाई आ वधिया ढंग नाल आ जाएगी। पिछों लड़ थोड़ा मैं लाने पहला दिखा चुके हैं भी किमें लाने ने, पर उपरों सिलाई फेर फेरनी बहुत जरूरी आ, तो जो एक आपां वधिया शेप पग दी प्राप्त कर सकीए। उस तो बाद हुण देखो जी सूई की वरतों हो रही आ, सूई की वरतों नाल अपने पिछे थाई वरतों करनी आ, जिहड़े वीरां दी प्रॉब्लम सी पिछले खिंचनी पैंदी इस प्रकार अपनी प्रॉब्लम नूं टैकल कर सकदे आ। इफ एनीवन फेस एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम रिलेटेड टू टर्बन दैन यू कैन कमेंट एंड आई विल रीड एवरी कमेंट ऑफ एवरी परसन एंड टैकल यूअर प्रॉब्लम्स ऑन डेली बेसिस। इस प्रकार आप लड़ लावे, इतों पख चक देंगे, लड़ लाने तो पहला ये लड़ चौड़ा करके लाना है, लड़न आप इस तरह ला देंगे। ठीक
ठीक है जी, बाज की वरतों उपर थोड़ा जहाँ ठीक कर सकते हैं इनू। हूँ आप उपर पग पिन ला देंगे, पग पिन लाने तो बाद हूँ तुम जे कोई थोड़ा लगता भी पग जी शेप आ टेढ़ी जा रही है ज कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तुम उसनू सैट कर सकते हो इतने सारी पग बन्नण तो बाद। जो थोनू साडी ये वीडियो वधिया लगी होए तो लाइक जरूर करो, कमेंट करके सानू कोई सुजैशन देना चाहता हो वीरा भी कोई मतलब सुझाव देना चाहता हो सानू कमेंट करके जरूर दस्यो, तो इन जरूर दस्यो हूँ आप कि पग की वीडियो लेके आईए। साडी वीडियो नू प्यार देने लई थोड़ा सारिआं दा धन्नवाद, थैंक यू एवरीवन। ओके जी, तो हूँ असी अगली वीडियो लेके जल्दी आवेंगे थोड़ी फरमाइश से, भुला गलतियां माफ़ करो जी। इंस्टाग्राम से जोड़ा वीर वीडियो देख रहे हैं इंस्टाग्राम से फॉलो करो, फेसबुक वाले लाइक करो पेज में। वाहेगुरू जी का खालसा, वाहेगुरू जी की फतेह।